जिस इंसान को आपके साथ रिश्ते में नहीं रहना होगा ना, वो इंसान किसी भी हाल में उस रिश्ते में नहीं रहेगा। वो कोई ना कोई वजह ढूंढ ही लेगा उस रिश्ते से बाहर आने के लिए। वो ना ही तो आपके प्यार को समझेगा और ना ही वो आपको समझेगा। वो ना ही आपके गम को समझेगा और ना ही आपके दर्द को समझेगा। फिर क्यों यार उस इंसान के पीछे भागना जो हमें समझना ही नहीं चाहता, जो हमारे प्यार को एक्सेप्ट करना ही नहीं चाहता और ना ही हमारा होना चाहता है।